हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं नरेंद्र और आपका स्वागत है हमारे एनके इलेक्ट्रॉनिक यूट्यूब चैनल में। आज हमारे पास है Realme 2, जिसका चार्जिंग जैक रिप्लेस करके दिखाएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सिम का लॉक निकाल दिया है, इसे ओपन करेंगे। फिंगर पहले से ही टूटा हुआ है इसका। कवर निकाल देंगे, ये हमारा कवर है। चार्जिंग के पत्ते को भी निकालेंगे। लॉक हटाएंगे इसमें से। हल्के से पत्ते को निकालेंगे। ठीक है दोस्तों, ये हमने पत्ते को निकाल दिया है। चार्जिंग जैक को सोल्ड करेंगे पहले, ताकि आसानी से निकल जाए। ये हमने सोल्ड कर दिया है। और हमारे पास हॉट गन नहीं है तो हम लाइटर का यूज़ करेंगे। ये हमारा लाइटर है, बहुत जल्दी इससे चार्जिंग जैक निकल जाता है। बहुत ही फास्ट काम करता है ये। चार्जिंग जैक निकाल दिया है, इसे पेस्ट लगाएंगे और सोल्ड करेंगे प्रिंट को। सभी प्रिंट हमारे क्लीन हो चुके हैं। ये हमारा नया जैक है, सोल्ड करेंगे इसे। क्लीन करेंगे और पत्ते में सेट कर देंगे आयरन की मदद से। प्रिंट को सोल्ड करेंगे अच्छे से, कोई भी प्रिंट एक दूसरे से टच ना हो, नहीं तो हमारा फ़ोन चार्ज नहीं होगा। सभी प्रिंट अच्छे से सोल्ड कर दिए हमने। क्लीन करेंगे। इसे बोर्ड में लगाएंगे। कवर लगाएंगे। पेच कसेंगे। चार्जिंग लगा के चेक करेंगे। हमारा फ़ोन प्रॉपर चार्ज कर रहा है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।